दिन की शुरुआत हवा के झोंके से होती है। जैसे ही मैं धूप से सराबोर सड़क पर साइकिल चलाता हूँ, छायाएं रास्ते पर नाचती हैं। एक मोड़ पर मुड़ते ही एक अप्रत्याशित दृश्य सुबह की शांति को भंग कर देता है। एक बंदर बेंच पर बैठा है। बंदर शांति से बेंच पर बैठा है। उसके हाथ में एक छोटी सी टोपी नाजुक ढंग से पकड़ी हुई है। सूर्य की रोशनी पेड़ों से छनकर आती है, जिससे बंदर और उसकी अजीबोगरीब एक्सेसरी पर एक अलौकिक चमक पड़ती है। हवा पत्तियों को सरसराहट देती है, जबकि बंदर बिना विचलित हुए शहरी परिदृश्य के बीच एक सन की आकृति बना रहता है। मैं साइकिल चलाना बंद कर देता हूँ। बंदर को देखता हूँ। उसके हाथ में टोपी रोजमर्रा की सड़क के विपरीत एक असली विरोधाभास है। एक छोटा फुर्तीला बंदर हाथ बढ़ाता है, घने जंगली जंगल में मार्गदर्शन प्रदान करता है। हाथ में हाथ डालकर एक यात्रा प्राचीन मंदिर की ओर शुरू होती है, जो जंगल के हृदय में छिपा हुआ है। रास्ता मुड़ता और मुड़ता है, पत्थरों और जड़ों का एक भूल भुलैया। फिर भी बंदर की चौकस देखभाल के तहत सुरक्षा खिलती है। जंगल के आलिंगन में गहराई से मंदिर इंतजार कर रहा है, समय से छिपा हुआ एक अभयारण्य। मंदिर में प्रवेश करते ही हवा युगों के भार से भारी हो जाती है। इसके प्राचीन पत्थर भूले हुए देवताओं और लंबे समय से खोए हुए अनुष्ठानों की कहानियां फुसफुसाते हैं। प्राचीन शिलालेख मंदिर की दीवारों पर रेंगते हैं। प्रत्येक प्रतीक एक मूक प्रहरी है, जो केवल समय के ज्ञात रहस्यों की रक्षा करता है। एक गहन शिलालेख घोषणा करता है, जो कोई भी दिल से दोस्त बनाता है, उसका साथी उसे कभी नहीं छोड़ेगा, चाहे वह इंसान हो या जानवर। बंदर मुड़ता है। उसकी आंखें एक अनकही बंधन को दर्शाती हैं, दोस्ती की एक मूक प्रतिज्ञा जो प्रजातियों से परे है। उन आंखों में वफादारी और भरोसे का एक ब्रह्मांड भाग्य की हवाओं पर फुसफुसाया गया। एक वादा दो आत्माओं को एक साथ बांधता है। उनके बीच एक मौन स्वीकृति होती है, एक समझौता शब्दों में नहीं, बल्कि समान आत्माओं की साझा समझ में सील होता है।